एयरप्लेन में इस जगह कभी मत बैठना। दरअसल 2012 में एक टीवी शो के लिए बोइंग 727 प्लेन को जानबूझकर क्रैश कर दिया गया। हालांकि ये क्रैश तो बस एक टीवी शो के लिए था, लेकिन उन्होंने इस प्लेन के अंदर इंसान की जगह डमीज को रखे थे, ये देखने के लिए कि जब कोई प्लेन क्रैश होता है तो ऐसी सिचुएशन में कौन सा हिस्सा सबसे सेफ रहता है। उन्होंने पाया कि जो पैसेंजर सबसे आगे बैठते हैं वो प्लेन क्रैश में मारे जाते हैं, और जो पैसेंजर्स बीच में बैठते हैं उन्हें गंभीर चोट आती है पर उनकी जान बच जाती है, और जो पैसेंजर्स पीछे बैठते हैं वो बाकी लोगों से काफी सेफ रहते हैं, क्योंकि जब प्लेन क्रैश होता है तो फोर्स पीछे आते आते कम हो जाता है, जिससे पीछे की तरफ ज्यादा नुकसान